गाइस वेलकम कम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज जा रहे हैं, एक जन का शुद्ध है। मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी इस हवा की तरह। तो गाइस वो जो बचपन में हम लोग इनार देखते थे अपने गांव के, सुकून वाला इनार, तो आपको हम फाइनली दिखाने वाले हैं। तो गाइस ये हमारे गांव का काफी अच्छा इनार था। यहाँ से लोग पानी पीते थे इस कुएं से। ये अभी फाइनली ये फट गया है। यहाँ पे सब ना कूड़ा करकट फेंक के इसको ब्लॉक कर दिए हैं। आप देख पा रहे होंगे वीडियो में। का पता दोबारा। तो गाइस हम अपने गांव में टहल रहे हैं। हमारे गांव का यही रास्ता है। जब